ना लबों पे सवाल रखा कर, ना लबों पे सवाल रखा कर, ना ही दिल में मलाल रखा कर। मैं भी अपना ख्याल रखता हूँ, तू भी अपना ख्याल रखा कर, तू भी अपना ख्याल रखा कर। मैं तुम्हारे लिए क्या हूँ, मैं तुम्हारे लिए क्या हूँ, मुझे पता नहीं, लेकिन मेरे लिए कमाल हो तुम। रातों की तन्हाइयों में भी जिसे सोच कर मुस्कुरा दो। खूबसूरत ख्याल हो तुम, खूबसूरत ख्याल हो तुम। बात बात में मेरी हर बात में तेरी, बात बात में मेरी हर बात में तेरी बात का आ जाना अच्छा लगता है। मुझे तेरा यूं मेरे दिलो दिमाग पर छा जाना। पुकार लीजिए प्यार में हमें, पुकार लीजिए प्यार में हमें, हम दौड़े चले आएंगे। तुम्हारा दिल ही तो है मेरा आशियाना, इसे छोड़कर अब और कहाँ जाएंगे। कभी तुम्हारी याद आती है, कभी तुम्हारी याद आती है, तो कभी तुम्हारे ख्वाब आते हैं। मुझे सताने के तुम्हें तरीके तो बेहिसाब आते हैं। जब मैं मांगू कोई महंगा तोहफा, जब मैं मांगू कोई महंगा तोहफा, तुम ढेर सारा वक्त लेकर आना। मोहब्बत भरी नजरों में खाम मिलने कहीं कांटे तो कहीं गुलाम मिलेंगे मेरे दिल की। किताबों को पढ़कर तो देखो, कहीं आपकी याद तो कहीं खुद आप मिलेंगे। कभी पढ़ो तो सही मेरी आंखों को, कभी पढ़ो तो सही मेरी आंखों को, यहाँ दूरियां बहुत है तेरी मोहब्बत का। ये मेरा इश्क औरों जैसा नहीं, ये मेरा इश्क औरों जैसा नहीं, अकेले रहेंगे पर तेरे ही रहेंगे। फसाना भी नहीं आता, मनाना भी नहीं आता, बड़ी कठिन है ये मोहब्बत। बहुत प्यार है मुझे तुझसे पर बताना भी नहीं आता। प्यार का बदला कभी चुका ना सकेंगे, प्यार का बदला कभी चुका ना सकेंगे, चाह कर भी आपको भुला ना सकेंगे। तुम ही हो मेरे लबों की हंसी, तुमसे बिछड़े तो फिर मुस्कुरा ना सकेंगे, फिर मुस्कुरा ना सकेंगे। बहती हवाओं से आवाज आएगी, हर धड़कन से फरियाद आएगी। भर देंगे तेरे दिल में प्यार इतना कि सांस भी लोगे तो सिर्फ मेरी याद आएगी। क्या खूब रंग दिखाती है जिंदगी, क्या इत्तेफाक होता है प्यार में। उम्र नहीं होती पर हर उम्र में प्यार